सबको पता है कि मोदी जी किसी भी देश जाने के लिए अपने खुद के हवाई जहाज का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं इस प्लेन की कीमत क्या है और दुनिया के सबसे महंगे एरोप्लेन कौन से देश के नेता के पास है? चलिए जानते हैं। दोस्तों, 2020 से पहले भारत के प्रधानमंत्री एक साधारण प्लेन का इस्तेमाल करते थे जिसमें नॉर्मल यात्रियों के बैठने के लिए कुर्सियां लगी थी, लेकिन 2020 में अमेरिका से 2 बड़े बोइंग विमान मंगवाए गए। इनमें प्लेन में इस्तेमाल होने वाले सबसे पावरफुल इंजन लगे और तो और इस विमान में ऐसे सिस्टम लगे हैं जो उसकी तरफ आने वाली मिसाइल की भी दिशा बदल देते हैं। इस विमान को 1 घंटे हवा में उड़ाने पर 1 करोड़ 30 लाख रुपए का खर्चा आता है। पीएम मोदी द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले इस प्लेन की कीमत 8500 करोड़ रुपए है। वहीं दुनिया के सबसे महंगे विमान का इस्तेमाल अमेरिकी राष्ट्रपति करते हैं, जिसकी कीमत 20,000 करोड़ रुपए से भी ज़्यादा है। वीडियो पसंद है